नमस्कार, मैं हूं जावेद देशमुख। आप देख रहे हैं महाराष्ट्र की आवाज। आज हम अपने दर्शकों को एक दिल दहलाने वाली खबर बताते हैं कि किस तरह से गुदुताई संस्था के सरसंघचालक और कार्यवाहक मुख्य प्रवर्तक और उसकी जो टीम है उन्होंने किस तरह से एक षड्यंत्र रचकर गुदुताई संस्था में चल रहे भ्रष्टाचार के विरोध में 8 महीने से लगातार इनकी धांधली का पर्दाफाश करने वाले महाराष्ट्र की आवाज के संपादक वसीम देशमुख पर कल रात 10:40 पर जानलेवा हमला किया गया। ये षड्यंत्र पूरी तरह से अज्ञात में इस संस्था के इंचार्ज शशाने की रेख देख में बनाया गया ये षड्यंत्र था, जिसकी वजह से जब्बार को उसका सहारा लेकर उसके जरिए उस पर तलवार से वसीम देशमुख पर जानलेवा हमला किया गया। इतनी घिनौनी हरकत इस संस्था के लोगों ने की है, जो हमने पहले ही गृह मंत्री और इस जिले के एसपी को पहले ही 2 महीने पहले ज्ञापन दिया था कि हमारी जान को धोखा है, क्योंकि हम भ्रष्टाचार को उजागर कर रहे थे कि किस तरह से इस संस्था में चल रही है। 50,000 लोगों का शोषण कर रहे थे। 10,000 घरों के लोगों में 50,000 आबादी वाला ये घरकुल संस्था आज दोहराए पे खड़ा है। न यहाँ पे कोई सुविधा नहीं है। इन लोगों को 5,000 रुपए की धनराशि स्वतंत्र सातबारा के नाम पर उगाई का धंधा करने के विरोध में महाराष्ट्र की आवाज ने एक आवाज उठाई थी। इसके बलबूते सभासदों ने 5,000 भरने से मना कर दिया तो तिल मिला गया पूरा साम्राज्य घरकुल संस्था का। उन्हें लगा कि वसीम देशमुख हमारे ऊपर प्रहार करना आरंभ किया है, क्यों न इसे ठिकाना लगा जाए, और इसको निशाना बनाया गया जब्बार शेख, जिसको जगह दी गई है और कम्युनिस्ट पार्टी के झंडे के बैनर के तले वो अपनी कैंटीन चलाता है। और इसका पर्दाफाश जो वसीम देशमुख ने किया तो कल रात 9:40 पर चाइनीज के यहाँ पर दुकान पे जाकर उसके 3 बेटों के साथ तलवार से पीछे से सर पे गंभीर चोटें आई हैं और उसको तत्काल अस्पताल में ले जाया गया है। और इसकी जांच पड़ताल के लिए गृह मंत्रालय ने वर्सन पुलिस थाने के जो इंचार्ज हैं भोसले, उनको बताया गया कि तत्काल इस जांच की रिपोर्ट हमें दी जाए और इन जो भी लोग इसमें शामिल हैं इन पर कार्रवाई की जाए। को जो आवेदन दिया था कि वसीम देशमुख की जान को खतरा है, उस पर कार्रवाई की जाए। अब ये पक्का हो चुका है कि ये संस्था के लोग ही इस जब्बार को साथ लेकर वसीम देशमुख पर हमला किया गया है। ये साबित हो चुका है कि संस्था अपने भ्रष्टाचार को छुपाने के लिए किस हद तक गिर सकती है। हम सोलापुर जिला ग्रामीण के एसपी सातपुते मैडम से गुहार लगाते हैं कि यह हमला मीडिया पर है, यह हमला मीडिया की स्वतंत्रता पर है, यह हमला एक भ्रष्टाचार के विरोध में आवाज उठाने वाले पर है। हम गुहार लगाते हैं गृह मंत्री से कि इसमें कोई भी हो, इसमें तत्कालीन विधायक हो चाहे इंचार्ज हो, कोई भी हो, इनको जांच के दायरे में लाया जाए और इन पर कड़ी पूछताछ की जाए, चाहे कोई भी हो। अगर पुलिस प्रशासन इन पर कार्रवाई नहीं करता है तथा इन्हें जांच के लिए नहीं बुलाता है तो बहुत बड़ा उग्र आंदोलन हम छेड़ेंगे। ऐसी चेतावनी हम इस महाराष्ट्र की आवाज के माध्यम से बताने जा रहे हैं। धन्यवाद। देखते रहिए महाराष्ट्र की आवाज। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल महाराष्ट्र की आवाज को और ताज़ा खबरें पाने के लिए बेल आइकॉन को प्रेस